अस्सलाम वालेकुम। आज हम आए हैं अपनी नई वीडियो के साथ। तो आज सिर्फ एक ही बर्ड लेके आए हैं। ये जी, इसका शो करवाते हैं आपको। ये फुल फाइटर बर्ड इसे तैयारी पे लगाए हुआ है। तो इसकी फ़ाइट के बाद हम इसकी जो फैसले की वीडियो होगी वो भी चढ़ाएंगे। तो फिल वक्त आप इसका शौक करें, साथ में माशाल्लाह लाजमी गए। ये बर्ड फुल एक्टिव, फुल एग्रेसिव और बहुत ही अच्छे नंबरों पे लड़ेगा। तो आज की वीडियो में बस इतना। ऑल द बेस्ट, बेस्ट ऑफ लक।